हेलो गाइस गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू अवर न्यू व्लॉग। होप करते हैं आप सारे लोग बढ़िया होंगे। ठीक हो गोलू जी? तो हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू अवर न्यू व्लॉग। होप करता हूँ सारे लोग बढ़िया होंगे। तो आज के दिन की शुरुआत हुई है। सबसे पहले टाइम हो चुका है बड़ा लेट, जो कि 9-10 हो गए और आपका भाई हो गया रेडी लेट्स गो होने के लिए। तो जी अभी जाना कहाँ? अभी 1-2 प्लान बने थे जाने के लिए। एक वगैरह जहाँ पे हम गए थे, आपको पता है शोभा माता, उस साइड वाली साइड मंदिर था, एक बड़ा अच्छा मंदिर था, देखा था मैंने। साथ लोकेशन भी बड़ी तगड़ी थी, व्यू पॉइंट भी तगड़ा तगड़ा था। बंदे तो अपने साथ कोई भी नहीं जाएगा, अकेले जाना पड़ेगा। तो निकलते हैं जी, फिर देखते हैं आगे का प्लान जो भी होता है आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। राम ब्लॉग चेकआउट करो अंदर यार, चलो राम ब्लॉग चेकआउट करो। चलो घर पे एक न्यू गेस्ट आए हैं, वो है हमारी नानी माँ। क्या हाल है? उठ गए हो? बोलते तुम घर पे नहीं आता, जब माँ सोए रहते हैं। तुम घर पे नहीं होता ना, तो हम सोए होते हैं। कौन है? एक ये बैठी है हमारी नानी, तो दूसरी हमारी दादी। नानी दादी दो इकट्ठियाँ। तो ये चलते हैं, फिर आप लोगों से मिलते हैं। अपनी सुई तो शर्मा रहेगी। हम धमकियाँ मिलती हैं और आते टाइम भी धमकियाँ मिलती हैं। बदमाशी नहीं दस रही तो मेरा पैना भी आएगा मुक्का फिर। सिद्धू जी करो कोई इलाज। पहुंचे हैं आरसपुरा और सुबह सुबह आपको पता है रश होता है कम, ट्रैफिक होती है कम। सो आपके भाई ने टी शर्ट कर ली चेंज, वो भी कैसे और ऐसे जादू से। और कमेंट बताना भाई साहब टी शर्ट कैसी लग रही है कैसी नहीं। तो चलते हैं, फिर आप लोगों से मिलते हैं जाके। पहले तो सोनू भाई से मिलते हैं, एक कप चाय पीते हैं, फिर निकलेंगे आगे अपनी जर्नी स्टार्ट करेंगे देवी भाई से मिलके। अभी हम पहुंचे हैं रिंग रोड की रोड पे पहुंचे हैं और भाई साहब जा रहे हैं। वो आज जा भी रहे हैं हमारे साथ 5 बंदे जा रहे हैं। झूठ बोल रहा है। नो आई एम टेलिंग यू। वो आपको दिखाएं? लो जी, आपको भैया जी अकेला ही है, कोई भी नहीं है। तो जी कभी कभी अकेला भी जाना पड़ता है। हर जगह सारा बाप तारे नाल नहीं जाएगा बबीता। क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है। तो इसलिए जी चल रहे हैं, अभी जाते हैं, फिर करवाते हैं आपको आज दर्शन और खुद भी करते हैं। सारे भाई बिजी हैं तो खुद ही जा रहे हैं जी। काफ़ी देर यहाँ पे खड़े होके उसके बाद मेरे दिमाग में विचार आया क्या करूँ, जाऊँ ना जाऊँ। और जब बुलावा हो फिर पीछे नहीं हटना। और जी आज आपके भाई को बुलावा था, क्योंकि सुबह सुनील भाई ने भी ड्रामा कर दिया था और गुरु भाई बिजी है। तो चलते हैं अभी, फिर सीधा मंदिर आपको जाके मिलते हैं। जाते हैं आपको आज बाहर के पानी का भी व्यू दिखाया जाए। और पानी बहुत ज़्यादा है यार आज भी। ये चेक करो पानी की स्पीड, लला हुई पई है हर जगह पे। ये देखो पानी। तो चलते हैं आगे, फिर देखते हैं। और आज आपका भाई अकेला ही, भाई साहब अकेली वीडियो शूट करनी है आज। लेट्स गो जी। करो बाहर का मौसम और लला हुई पई है, क्योंकि भाई साहब जगदम ही मौसम चेंज हो गया है। गर्मी से जगदम सर्दी आ रही है आस्ते आस्ते, क्योंकि आपको पता है महीना भी सितंबर का चल रहा है और अक्टूबर चल रहा है, पता नहीं कौन अक्टूबर चल रहा है सॉरी यार। तो मौसम हो गया हुआ बाहर चेंज, और बादल चेक करो क्या प्यारे लग रहे हैं यार। टाइम आपको बताऊँ मैं, टाइम हो चुका है जैसे 11 और अभी हम जा रहे हैं जहाँ पे हमने दर्शन करने जाना है। और कहते हैं बड़ी मानी हुई जगह वो भी, पर फिर भी आपका भाई निकल रहा है यहाँ से। आज तो अकेला निकलना पड़ेगा, क्योंकि भाई साहब हर वक्त कोई ना कोई साथ नहीं चाहिए मिलेगा आपको, अकेला जाना पड़ेगा, क्योंकि मेरे सारे भाई बिजी हैं। चलते हैं अभी मंदिर, फिर कराते हैं आपको दर्शन। और भाई साहब बाहर का व्यू चेक करो, आज लाला हुई पई है यार। अभी हम पहुँचे हैं जाफर चक और हमारे 3 भाई हैं, इनसे हमने फोटो खिंचाई। भाई साहब क्या हाल है? ठीक हो? आपका क्या हाल है भैया? ठीक हो? आप यहाँ पे फोटो शूट कर रहे थे तो मैंने सोचा हमारी फोटो खींच दो, तो थैंक यू सो मच भाइयों ने हमारी फोटो खींची है। तो अभी हम जा रहे हैं भाई साहब बाबा वो मिथवाल वाली जगह नहीं है, हाँ वहाँ पे दर्शन करने के जा रहे हैं। आज अकेले ही जा रहे हैं। तो आप लोगों को भाई का बहुत बहुत शुक्रिया, जिन्होंने भाई की फ़ोटो खींच ली। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच भाई। ओके भाई, और भाई के ब्लॉग भी देख रहे हैं और इंस्टाग्राम पे फॉलो करना भाई को, ठीक है? ओके भाई। हम पहुंच गए हैं जंगल वाले रास्ते में, और जो शोभा माता वाला टेम्पल है वो उस साइड टर्न किया था पीछे जी, वो मैंने आपको दिखाया नहीं, वो आपको पता ही है, हम गए उसे। तो अभी हम जा रहे हैं एक जगह पे और, शोभा माता के सामने ही जो टेम्पल है वो जिस दिन आपको मैंने दिखाया था वही टेम्पल। आज चलते हैं उनके दर्शन करते हैं और आप लोगों को भी करवाते हैं। जय माता दी कमेंट में जरूर लिखना, और भाई साहब खुश रहा करो, लला किया करो बस। भाई की स्टोरी चेक करो इंस्टाग्राम पर फोटो। गलत आ गया था, जाना ऊपर था, नीचे गया। तो अभी पूछा इनसे तो उन्होंने बताया कि वहाँ की तरफ जाना है, तो चलते हैं फिर एक साइड और चूज लेते हैं, चूज कर लेते हैं, लेट्स गो। चेक करो ब्यूटियां, नेचर लो मजारे भाई दे चैनल दे आके, लाला हुई पई है वाकई यार। बड़ा तगड़ा मौसम है और यार पहाड़ भी देखो। चलते हैं आगे, दिखाते हैं आपको पूरा आज का बंदे की जात। तो लेट्स गो जी। यहाँ पे भी फ्लड काफी सा आया हुआ था,
ये रोड जो है देखो काफ़ी ज़्यादा फ्लड हुआ है, ये पूरा सूखा पड़ा हुआ इस टाइम। और भाई साहब जगह चेक करो कितनी प्यारी है यार, और अपनी गाड़ी खड़ी हुई कितनी प्यारी लग रही है यहाँ पे। तो चलते हैं आगे, बस रह गया थोड़ा सा 16 किलोमीटर और ऊपर जाके आपको दिखाते हैं, दर्शन करवाते हैं। और एक फ़ोटो खींच लेना भाई की। ये लो भाई चलो। पस्सी गिरने की वजह से, फ्लड आने की वजह से ये रोड की ऊपर से बंद, क्योंकि देखो 2 मंदिर ये भी हैं। और भाई साहब पीछे का व्यू चेक करो आप, पहले आज पहाड़ ही देखी चलो, आप खुश हो जाओ बस देख देख के भाई के चैनल में। और गाड़ी 2 ही थी सुबह और इसकी हाल देखो। तो अभी हम जा रहे हैं नीचे से, और आपका भाई आपको एक एक अपडेट दे रहा है आज के ब्लॉग की। लाइक शेयर कमेंट किया करो ना यार, कितनी बार बोलना होता है आपको, मुझे डर है गाड़ी ना भैया के चले जाए। तो जी ये देखा मैंने रास्ता बंद हुआ तो मैंने सोचा आपको अपडेट दिखा देते हैं ये भी। तो भाई के चैनल को जरूर प्यार देना, लव यू। अभी यहाँ की हमने यहाँ से करना है एंटर, और ये पहुँच गए हम जय बाबा बलो जी मथवार नगरी में। आप सभी भक्तजनों का हार्दिक स्वागत है। सो चलते हैं अंदर, फिर आपको कराते हैं दर्शन भगवान जी के। यार फाइनली पहुँच गए हम मंदिर में। वो देखो मंदिर ऊपर कितना प्यारा मंदिर है, यही से दिख रहा है इतना प्यारा मंदिर। ऊपर जाकर दर्शन करेंगे और प्यारा होगा। और ये अपना बादल कहाँ जा रहा है भाई साहब, बादल बहुत लंबा लड़ा लग रहा है ये बादल है। मंदिर चेक करो, तो ये वो देखो ऊपर मंदिर। तो दिखाते हैं आपको ऊपर जाके और मंदिर। फाइनली मैं पहुंच गया हूँ जय बाबा बलो जी। सो ये है मथवार बोलते हैं मंदिर है। तो चलते हैं अंदर और आप लोगों को दर्शन करवाते हैं, खुद भी करते हैं। और सबसे ऊपर ऊंचाई में जाके ये मंदिर है हमारा। तो चलते हैं अंदर। तो जी ये है बाबा जी का मंदिर, ये तो अपने शिव भगवान है। और अंदर के जो वो है कि अंदर कैमरा अलाउड नहीं है, इसलिए अंदर वीडियो बनाना मना किया है उन्होंने। तो मैं आपको इसकी क्लिप नीचे जाके बताता हूँ, वो आपके साथ शेयर करता हूँ। तो जी अब यहाँ से देखो कितना प्यारा मंदिर हो सकता है ऊपर तक, ओम नमः शिवाय लिखा हुआ है। और यहाँ से चढ़ाई चढ़ के जाना ऊपर, जैसे वैष्णो माता की चढ़ाई होती है। तो काफ़ी प्यारा मंदिर अंदर से मैंने देखा, आपको बताता हूँ जाके। सो जी जैसे आपको मैंने इस मंदिर के दर्शन करवाए, इस स्थान के दर्शन करवाए। सो जी कहा जाता है सबसे पहले ये 700-800 पुराना स्थान है बाबा जी का। बाबा बोलू जी यहाँ पे बसंत पंचमी के दिन यहाँ पे आके स्थान बैठते हैं अपनी गद्दी पे, और काफ़ी सारे लोग आते हैं यहाँ पे। बहुत बड़ा मेला होता है यहाँ पे उस दिन। सो जी मैं तो यही बोलना चाहूँगा कि हर एक बंदा आके यहाँ पे दर्शन करे, तो कि दिल को सुकून मिले। अंदर से तो स्थान था, मंदिर था, वो बहुत ज़्यादा प्यारा था, पर अंदर फ़ोन अलाउड नहीं था। फिर भी हमने थोड़ी बहुत इंस्टाग्राम पे वीडियो अपलोड किया, आप वहाँ से देख सकते हो। सो जी कहा जाता है कि संडे और मंडे को भी बाबा जी यहाँ पे बैठते हैं और खुद दर्शन देते हैं आके। काफ़ी अच्छा दिल को सुकून मिलता है ये स्थान पे आके। सो जी आप भी ज़रूर आना एक बार, मैं यही बोलूँगा। सो अब चलते हैं यहाँ से और फिर आपको मिलते हैं सीधा घर जाके। फिर आप तक बैठे रहो और वीडियो देखते रहो। सो जी अभी निकले हुए हैं वहाँ से दर्शन करके, और पहुँचने वाले हैं थोड़ी देर में सीधा रिंग रोड। और अपने साथ अपने 2 भाई जुड़ चुके हैं। भाई साहब क्या हाल है? बस सर बढ़िया, आप बताओ। एकदम बढ़िया। और सुनाओ, आज भाई हमारे साथ गाड़ी में बैठ गए और अब अभी हमने भाई को जहाँ में ड्रॉप करना है। तो भैया जाएंगे कॉलेज, भैया कॉलेज बैक टू होम। अच्छा कॉलेज खत्म हो गया, तो भैया को कॉलेज फिनिश हो गया। और एक भाई मेरा डोडा से है और दूसरा भाई मेरा रामबन से है। तो भाई जी आज के बाद सपोर्ट करोगे भाई को कि नहीं? फुल सपोर्ट होगी। चलो ठीक है भैया, थैंक यू सो मच, कीप सपोर्टिंग। ओके भैया चलते हैं, फिर आप लोगों को मिलते हैं सीधा रिंग रोड पहुँच के। सोया हुआ था अभी, तो उठ के देखा है ना गाड़ी के इस साइड वाले टायर हैं तो ना इस साइड वाले टायर हैं। ओए गाड़ी के टायर किधर गए? ये पड़े चोरी किसने किया टायर? और ये पड़े मिला साथ में। अभी 10 मिनट हुए मुझे सोए हुए, तो गाड़ी के टायर कहाँ गए? कहाँ गए गाड़ी के टायर? ये पड़े साइड पे। तो जी टायर टूर खोल के पहले मारी गाड़ी इन्होंने मेरी। फिलहाल 10 मिनट को भी ये हालत है इस टाइम टायरों की। अंदर से हमने गाड़ी वॉश करवानी थी। मुन्ने भाई टायर किधर गए? चोर ले गया। तो ये टायरों की हो रही है साफ सफाई पूरी, अंदर से गाड़ी आज जंग लग गया हुआ यार। चेक करो, अरे ब्लॉगर साहब खुद ही लगे हैं। हमारी गलती इनको पता है क्या, मतलब कि जो संतुष्टि नहीं मिलती गलती इनको, हम जितना मर्जी गाड़ी धो के दें संतुष्टि नहीं मिलती। और आज गाड़ी देखो खुद ही लगे हुए हैं, टायर खुलवाए, अगले बंदे ने टायर खुलवाए। मतलब कि बंदे को परेशान करना था वो एक अलग चीज़ है। अगले बंदे ने मेरे को ना कम से कम आधे घंटे से बोला कि टायर खोल दे टायर खोल दे, और मेरे को क्या पता क्या बोलता, अभी थोड़ी देर बाद में बोलता कि मैं सोया होता। अभी मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं गाली नहीं देना, अब फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे गाली दूं, ऐसे गाली दूं ना, जिंदगी भर याद रखें ये बड़े हुए। खुद मेरे को तंग कर रहा था टाइम से, आधे घंटे से मेरे को तंग कर रहा कि कम से कम मेरे को टायर खोल दे टायर खोल दे। अच्छा जब टायर खोल के दिए, हमने खुद पहले पानी मारा, सब कुछ किया, लेकिन नई बंदे को संतुष्टि नहीं मिली है।
अब खुद लगा वो देखो। ओ ब्लॉगर साहब, यार आप लोगों ने बड़ा गलत किया मेरी गाड़ी के टायर खोल के यार। भाई साहब टायर जुड़ने, अब टायर जुड़ेंगे भी नहीं, अभी टायर जुड़ेंगे भी नहीं। आप ऐसे ही जाओगे, ऐसे ही जाओगे। जैसे ये देखो गाड़ी लगी ना, बस अभी थोड़ी देर बाद में मुन्ना का तो नीचे करेगा। ये मुन्ना खड़ा ना, मुन्ना नीचे करना, ठीक है। बंदा पूरा फुल, आज पूरा फुल लगा वो देखो, फुल ऑन मेहनत कर रहा है बंदा। भाई साहब इतनी मेहनत कहाँ से आज याद आ गई? भाई साहब इतनी मेहनत कहाँ से याद आ गया? जब आप लोग करोगे नहीं काम तो हमें तो करना भैया। फिर गाड़ी बादशाह की न्यू गाड़ी जिसके टायर नहीं है और टायर पड़े हैं ये चारों लिस्काते। क्रोध में गाड़ी फेंट के और गुरु जाता हुआ घर क्रोध में गाड़ी देख के चक्कर आ रहे हैं इसको। ये क्या कर दिया? तो भाई में कोई खुसर फुसर हुई है अभी, पता नहीं क्या बात करके आया उसके साथ, खुसर फुसर करके आया। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। खाना आ गया हमारा वापस दाने और चाय भी आ गई है। दाने क्या हाल है जी? अपने भाई हैं मिले थे, बोलते हैं हम आपकी वीडियो देखते हैं, तो थैंक यू सो मच भैया। अच्छा लगता है आप लोग देखते हो वीडियो और रुकते हो पास, तो अच्छा लगता है। और निकले थे यहाँ से घर तो भैया ने ब्रेक मार दी पास ही आके, तो बोलते आपकी वीडियो देखते हैं, आपको फॉलो किया हुआ है। थैंक यू भैया, तो थैंक यू सो मच। सो जी चलते हैं अब घर पे और आगे का देखते हैं, ब्लॉग कर देंगे एंड। तो बाकी अपडेट देखते हैं कल की, क्या करना है क्या नहीं वो कल पे छोड़ेंगे, पहले अभी घर चलते हैं। और काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, भाई मिले रुक के, उन्होंने बोला कि फॉलो किया हुआ आपको वीडियो देखते हैं। थैंक यू सो मच ब्रदर, लव यू। और आप ऐसे ही हमारी वीडियो देखो। और बस रोड पे खड़े हैं और हमें 2 काठा चोर मिलता हुआ मार्केट में। क्योंकि जी क्या हाल है, कहाँ घूम रहे हो, क्या हाल है आपका सर? ठीक हो? और सर छुट्टी हो गई है, जा रहे हो घर? अब पूरा दिन एंजॉय कर आए? ठीक है ठीक है। तो भाई की जान जो अभी लेने में बड़ी मेहनत करनी पड़ेगी भाई साहब। अभी हम पहुंचे हैं नानी के घर, और नानी के घर बाहर रोड पे खड़े हैं और दूध लेके आएगी मम्मा, मासी हमारी, तो लेंगे दूध फिर यहाँ से निकलेंगे घर। गाड़ी खड़ी हुई कितनी प्यारी लग रही है, अपने चीज़ों से प्यार करने का मज़ा ही कुछ अलग होता है। और यहाँ काफ़ी ज़्यादा रश पड़ा हुआ है भाई साहब, रोड के क्रॉस करना। और देखो यार लाला लाला कर दिए गाड़ी ने। अब करते हैं आज के ब्लॉग को यहीं पे एंड, क्योंकि आज का ब्लॉग तो आपको अच्छा लगा ही होगा, लगा होगा ना यार, बता दो यार। लगा होगा तो लाइक शेयर कमेंट करना और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं ऐसी किसी अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए टिल देन बाय बाय और होम। और कुछ ही देर बाद कोई ना कोई एक ट्रिप होगा, वो आप लोगों को बताऊंगा मैं, और वो तगड़े वाला होगा। वो कब होगा वो वेट करो, उसके लिए आपको 1-2 हफ्ते वेट करने पड़ेंगे। सो जी करते हैं, तब तक के लिए बाय और ठुल।